चक्का को इस तरह से खोलते हैं देखिए, और चैन को इस तरह से क्लीन करते हैं। ये बगल से आपको दिखाते हैं, ये देखिए चैन को इस प्रकार से क्लीन करते हैं हम। अभी इसमें कोई भी लुब्रिकेंट नहीं लगाए हैं, कोई ऑयल नहीं, कोई ग्रीस नहीं। बाइक को सर्विसिंग करने वाले हैं हम, और एक इसमें वायर लगा चुके हैं। इसमें लहर है थोड़ा।